ठीक है। इसको फिर इसको टेप की सहायता से हमें चिपका देना है। पेपर में मेरा फिजिकल तो देखिए गाइस हमने चिपका दिया सही तरीके से। अब गाइस हमारे कहीं नहीं भागेगा ये हमारा ये यहीं कहीं रहेगा और ये हमारे कहीं नहीं भागेगा। अब गाइस इसके करते हैं हम कनेक्शन, ठीक है। मैं आपको कनेक्शन सिखाता हूँ। यहाँ से बाहर निकालना है ऐसे करके। गाइस ये गाइस यहाँ से हमारा ये माइनस गया और गाइस ये हमारा यहाँ पर प्लस गया। दोस्तों हम ऐसे भी लगा सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है गाइस। क्योंकि गाइस इसके जो क्या है, जैसे कोई फट्टी मैचिंग की नहीं आती है तो हम ये वाला जो है ये हम काम करते हैं। लेकिन दोस्तों इसकी जो रोशनी होती है दोस्तों बिल्कुल जेन्युइन होती है। बस 19-20 का फ़र्क हो सकता है, ठीक है। तो गाइस ये हमारे प्लस का है, जो हमारी कार्ड से जो वोल्टेज आती है ये वो वाला वायर है इसका। गाइस ये हम यहाँ पर लगाते हैं अपने प्लस वाले में। और गाइस ये हमारा ये माइनस का है। ये हमारा माइनस का है। तो ओके गाइस, अब क्या गाइस हम क्या करते हैं, हम जो बैकलाइट से है इसको हम चेक करते हैं बैकलाइट से कि ये हमारा ये सक्सेस हुआ है, ये मतलब सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो देखिए गाइस मैं इसकी वायर लगाता हूँ बैकलाइट टेस्टर की। ये मैंने वायर लगाया, बैकलाइट टेस्टर में लाइट आई हमारी। ये इसकी पॉजिटिव नोड है और ये हमारी नेगेटिव है। तो क्या खराबी है? तो देखिए गाइस ये जो हमारी क्या है, जो लाइट हमारी है जल चुकी है। एक बात करता हूँ आधे घंटे बाद। तो देखिए गाइस हमारी जो सारी बैक लाइट है वो एकदम सही तरीके से हमारी जल चुकी है, ठीक है। अब गाइस इसको हम क्या है, इसको कार्ड से लगा के हम देखते हैं वोल्टेज कि ये कितनी वोल्टेज खाता है, ठीक है। तो गाइस हमने देखा आज हमने जो बैक लाइट हमें कैसे चेंज करनी है। तो हम इसकी वायर है एक बार कार्ड से लगा दिखाते हैं और गाइस की जो वोल्टेज है वो कितनी वोल्टेज आती है। तो मैं इसमें वायर निकालता हूँ। तो गाइस मैं इसकी जो वायर है ये इसकी वोल्टेज है चेक करने के लिए लगाता हूँ इसकी, ठीक है। अब मैं इसकी जो एलईडी की वायर है मेन लीड इसको लगाते हैं, इस पर क्या वोल्टेज दिखाता है। तो गाइस मैंने देखिए वायर तार लगा दी है
ये दोस्तों ये अपने आप ऑन हो रही है। तो देखिए दोस्तों इसकी ये ऑन हो चुकी है और इसकी आप रेसनी देख सकते हैं कितनी तेज़ आ रही है। तो गाइस इसकी हम वोल्टेज चेक करते हैं। तो वोल्टेज दोस्तों गाइस आ रही है, इसकी वोल्टेज हमारी 59 वोल्टेज आ रही है इसकी। अगर आप यहाँ चेक करो उसको सही से तो गाइस में 59 वोल्टेज आ रही है, ठीक है गाइस। और गाइस ये जो हमारी है 54 के आसपास तो गाइस को आना चाहिए। तो चलिए गाइस इसको हम लगा के हम डिस्प्ले लगा देखते हैं, फिर हम वोल्टेज को हम एडजस्ट करेंगे, ठीक है गाइस। ओके, अब इसका गाइस हम इसका जो रिफ्लेक्टर है उसको लगाते हैं हम। तो देखिए गाइस हमने लगा दिया है इसके। गाइस पे हम इसकी जो इसकी है जिसका ये है इसका फ्रेम को लगाते हैं। तो गाइस में हम अपने जो डिस्प्ले है उसको लगाते हैं। देखिए गाइस ये इसका पैनल है दोस्तों। इसको बड़ी नाजुक से उठाना पड़ता है। अगर दोस्तों ये क्रैक हो जाता है तो हमारा पूरा टीवी ख़राब हो सकता है। वो सॉकेट लगाने में ना उसको टेढ़ा करने में ना चल जाता है। तो थोड़ा ठीक है, चेक कर लीजिएगा कभी। ठीक है, ठीक है। गाइस हमने इसको लगा दिया है। अब गाइस क्या करते हैं, जो इसकी जो वायर है इसको हम लगाते हैं। इसका जो प्लग है, इसका जो केबल है तो गाइस देखिए हमने सेटअप कर दिया है। मैं इसकी वायर लगाता हूँ एलईडी की। देखिए हमारे डिस्प्ले में क्या आता है और क्या डिस्प्ले आती है। तो गाइस देखिए इसमें हमारी जो पिक्चर है वो बन चुकी है और ये सही तरीके से दोस्तों हमारा ये बन के आ चुका है। तो चलिएगा इसको हम पैक करते हैं और चला वला के देखते हैं कि हमारे इसमें और हमारी पिक्चर में क्या सुधार हुआ है दोस्तों। ठीक है, मैं एक दोबारा तार लगाता हूँ और दोबारा निकाल के लगाता हूँ। तो देखिएगा कि हमारे जो दोस्तों मेहनत वो सफल हुई है या नहीं हुई है। तो देखिए दोस्त इसमें मॉनिटर लिख के आ चुका है, यानी दोस्तों हमारी जो मेहनत दोस्तों वो सफल हो चुकी है और दोस्तों हमारी जो बैकग्राउंड दोस्तों एकदम वो सही तरीके से वर्क कर रही है। तो चलिए दोस्तों इसको हम फ्रेम को हम लगाते हैं और दोस्तों फिर इसको हम पैक करते हैं।
तो गाइस देखिए ये इसका फ्रेम है जो हमने खोला था, ठीक है। ठीक है, इस हमने फ्रेम लगा दिया है, इसको हम पिक्चर लगा के देखते हैं। तो गाइस हमने इसके अंदर जो अपना इनपुट है ऑडियो वीडियो वो लगा दिया है। अब देखिए ये ऑन होगा और हमारे इसमें पिक्चर क्या बनती है हम तब जब हमें पता चलेगा, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों हमारी जो पिक्चर है सही तरीके से दोस्तों बन चुकी है, देख सकते हैं आप बिल्कुल भी वो सही तरीके से। यहाँ दोस्तों कलर वगैरह दोस्तों बिल्कुल मस्त आ रखा है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए दोस्तों हमने जो हमारी एलईडी है वो सही तरीके से हमारी बन चुकी है, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों ये अगर आपको मेरी ये वीडियो दोस्तों सही लगे दोस्तों तो लाइक करें दोस्तों, शेयर करें दोस्तों, कमेंट करें और दोस्तों मेरे चैनल को दोस्तों ज़रूर दोस्तों आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो थैंक यू दोस्तों, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मुझे लाइक करें। तो थैंक यू दोस्तों।